ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਪੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਪੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋ ਹੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਤੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈ ਹੈ ਕਿਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈ ਆਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇਹੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਹੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਥ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਕਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇਹ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਧਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਓੜਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਐ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕੈ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗ ਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕਿ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤੇਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ਼ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜ ਕਾ ਇਸਨਾਨ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਭਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਚੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮ ਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓ ਪ੍ਰਗਟ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇ ਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵੈ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਵਾਨ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਏਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਿਆ ਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝੈ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੇਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸ ਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਵਣ ਜੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਰੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੁੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣੈ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੇਤਾ ਹੋਏ ਕੇਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੇਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਏਕੋ ਕਵਾਓ ਤਿਸ ਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ
ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਉ, ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਉ, ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁਖ ਵੇਦ ਪਾਠ, ਅਸੰਖ ਯੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ, ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ, ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਸੰਖ ਦਾਤਾਰ, ਅਸੰਖ ਸੂਰਮੋਹ ਭਗਸਾਰ, ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਲਿਵਲਾਇਤਾਰ, ਕੁਦਰਤ ਕਮਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਮੂਰਖ ਅੰਧ ਘੋਰ, ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ, ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ, ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਮਲੇਛ ਮਲ ਭਖ ਖਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ, ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵੈ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੇਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ, ਅਗੰਮ ਅਗੰਮ ਅਸੰਖ ਲੋ, ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ, ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ, ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ, ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ, ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਯੋਗ ਵਖਾਣ, ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤਿਸ ਸਿਰ ਨਾਹੇ, ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤਿਵ ਤਿ ਪਾਹੇ, ਜੇ ਤਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾ ਨਾਉ, ਵਿਣ ਨਾਵੈ ਨਾਹੀ ਕੋ ਥਾਉ। ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ, ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਭਰੀਐ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ, ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਐ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕਹਿ ਰੰਗ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹੇ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵਹੁ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਓ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਓ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਖਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿਤ ਕਵਣ ਵਾਰੋ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਖਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਲਾਹੀ, ਕਿਉ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾ ਜਾਣੈ, ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਾ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ, ਏਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਅਤੈ ਵਾਹ, ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਉ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਉ, ਏਵਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਉ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਧ ਅਪਾਰ, ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁੱਕਰ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੁਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੈ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇਈ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਮਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਅਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸ਼ਰ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉੱਠ ਉੱਠ ਜਾਹੇ, ਏਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹੇ, ਤਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇਹੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾਂ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰੁ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ,
ਵਾਜੇ ਨਾਦ ਅਨੇਕ ਅਸੰਖਾ ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਪਰੀ ਸਿਵ ਕਈਨ ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣ ਹੈ ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨੇ ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਿਆਲੇ ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ ਸੇਈ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨ ਜਾਸੀ ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਜੋ ਤਿਸ ਭਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹਿਬ ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮਪਤ ਝੋਲੀ ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤੇ ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੁਇਕਾਰ ਚਲਾਵ ਹੈ ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਬਹੁ ਲੱਖ ਹੋਏ ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਆ ਹੈ ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼ ਇਹ ਤੁਰਾਹ ਪਤ ਪਵੜੀਆ ਚੜੀਆ ਹੋਏ ਕੀਸ ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆਕਾਸ਼ ਕੀ ਕੀਟਾ ਆ ਈਰੀਸ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈ ਹੈ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜ ਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀਏ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਣ ਪੰਚ ਪਰਵਾਨ ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਨ ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ ਧਰਮ ਖੰਡਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ ਗਿਆਨ ਖੰਡਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਘਾੜਤ ਕੜੀ ਹੈ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮਹਿ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋੜ ਆਨੰਦ ਸਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ ਤਿੱਥੈ ਘਾੜਤ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੈ ਪਛਤਾਏ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ ਕਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂਬਲ ਸੂਰ ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਾਮਾ ਹੈ ਤਾ ਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਆਕਾਰ ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ ਜਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ
पाओ खला अग्नि तपताओ, भांडा पाओ अमृतो तिताले, घड़िया शब्द सच्ची टकसाल, जिनको नदर कर्म तिनकार, नानक नदरी नदर निहाल। सलोक पवन गुरु पाणी पिता माता तरत महत, दिवस रात दोए दाई दाया, खेलै सकल जगत, चंगे आईया बुरे आईया, वाचै धर्म हदूर, करमी आपो अपनी के नेड़ै के दूर, जिनी नाम ते आया गए मसकत काल, नानक ते मुख उजले केती छुट्टी नाल, जिनी नाम ते आया गए मसकत काल, नानक ते मुख उजले केती छुट्टी नाल। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। एक ओंकार सतनाम करता पुरख, निर्भव निर्वैर अकाल मूरत, अजूनी सैभं गुर प्रसाद, जप आद सच जुगाद सच, है भी सच नानक हो से भी सच। सोचे सोच न हो वही जे सोची लखवार, चुपै चुप न हो वही जे लाए रहा लवतार, भुखिया भुख न उतरी जे बन्ना पुरिया पार, सह स्याण पालक हो हे ता इक न चले नाल, किव सचियारा होइए किव कूड़े तुटे पाल, हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया ना। राम सिमर राम सिमर के है तेरे काज है, राम सिमर राम सिमर के है तेरे काज है, राम सिमर राम सिमर के है तेरे काज है। राम सिमर राम
भाई रे राम कहो चित लाए। गुरु नानक पातशाह का उच्चारण किया हुआ ये शब्द समझा रहे हैं, भाई रे राम कहो चित लाए, राम कहो चित लाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। के नाम जप पर चित लगाकर, और यही हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि मन नहीं लगता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु नानक पातशाह कह रहे हैं कि नाम जप मन लगाकर, एक मन एक चित पाए, चित लगाकर, राम कहो चित लाए, पर हमारा चित लगता नहीं। हर एक का यह सवाल होता है, नाम जपने में मन नहीं लगता। ना जाने कितने लोग मिले हैं, और हर गुरु साहब जी ने, कई भक्तों ने इसे अपने अपने ढंग से समझाया है। कितने ही लोग मिलते हैं, एक ही सवाल होता है, कमेंट्स पढ़ लो वही सवाल होता है, नाम जपने में मन नहीं लगता। किसी ने आज तक ये नहीं कहा कि नोट गिनने में मन नहीं लगता, किसी ने नहीं कहा कि मूवी देखने में, फिल्म देखने में मन नहीं लगता। इसका कारण क्या है? हर चीज में मन लगता है, केवल नाम जपने में नहीं लगता। महापुरुष समझाया करते थे, जिस चीज में मन शामिल हो जाए, अब नोट गिनने में मन शामिल होता है, नोटों की गड्डी गिनने में मन शामिल होता है, कभी उबासी नहीं आएगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कभी नींद नहीं आएगी। सतर्क हो जाता है दिमाग कि नोट एक कम न गिना जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तीन तीन घंटे की पिक्चर होती है, बैठे रहते हैं आंखें खोलकर, दो दो भी देख लेते हैं, नींद नहीं आती, क्योंकि उसमें मन शामिल है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर जैसे ही नाम जपने बैठते हैं, मन भागता है। कोई कहता है कि जैसे मैं नाम जपने बैठता हूँ बुरे बुरे ख्याल आते हैं, कोई कहता है कि जब मैं नाम जपने बैठता हूँ तो मन भागता है, कोई कहता है जैसे ही अमृत वेले उठता हूँ शरीर दुखता है, बीमार हो जाता हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हर बात सही है, पर इसकी वजह क्या है? क्या वजह है कि मन भागता है जब नाम जपते हैं? इस बात को समझना पड़ेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। आज जो सिमरन किया उसमें प्रमाण लगाए, जाग रे मन जागन हारे, रे मन जागन हारे, अब जाग जा, सोया हुआ है। ध्यान से समझना बात को, ये रिलेटेड बात है टॉपिक सारा। गुरु की वाणी ही बात प्रमाणित करती है, जो महापुरुषों के वचन है, कि इंसान का मन जागता जरूर है, उसकी मर्जी है जीते जी जगा ले या फिर मरते वक्त जागता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हम सब नींद में सोए हुए हैं, हमारा मन सोया हुआ है, जागेगा जरूर। अगर जीते जी हमने इसे नहीं जगाया तो मरते वक्त जागेगा। होता क्या है, बड़े ध्यान से समझना। नाम जपने बैठते हैं मन भागने लगता है, क्यों भागता है? नाम जपने बैठते हैं बुरे बुरे ख्याल आते हैं, क्यों आते हैं? अपने किए हुए कर्म। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हमने जितने पाप किए हैं, जितने जन्मों के पाप किए हैं, सब इकट्ठे हुए हुए हैं। जब फिल्म देखने बैठते हैं तो ये पाप नहीं डरते, कोई भी काम करते हैं इन पापों को डर नहीं लगता। पर जैसे किसी साधु की संगत करो, नाम जपने वालों के बीच बैठो, जैसे कीर्तन में बैठो,
जैसे ही सत्संगत में बैठो ये मन भागने लगता है, नाम जपने बैठो भागने लगता है, ये डर जाता है। असल में ये पाप डरते हैं। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन, ये छिपे हुए पाप जो हमसे छिपे हुए हैं, हमने ही किए हैं पर हमसे छिपे हुए हैं, ये वाणी प्रमाणित करती है। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इसलिए गुरु नानक पातशाह कह रहे हैं, आइए ये पंक्तियां दोबारा पढ़ें और साथ साथ में विचार करें, ये छिपे हुए पाप कैसे हैं, कैसे इन पापों से छुटकारा पाया जा सकता है, एक एक बात पर विचार करने की कोशिश करेंगे। धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। नानक मन समझाइए, गुर के शब्द साला, नानक मन समझाइए, गुर के शब्द साला, राम नाम रंग रतिया, पार न परम तिना, राम नाम रंग रतिया, पार न परम तिना, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। महापुरुषों के वचन, हमारे किए हुए पाप दो बार हमें बहुत ज्यादा तंग करते हैं। जब नाम जपने बैठो किसी भी प्रकार, सत्संगत में, कीर्तन में, साधु के पास, किसी संत के पास, तब ये पाप तंग करते हैं। दूसरा जब मौत आती है, हर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। महापुरुष समझाया करते थे, अगर जीते जी इसका हल नहीं निकाला, इन पापों को खत्म नहीं किया, तो मौत के वक्त ये ऐसे खड़े होते हैं ये पाप, मानो जैसे अजगर मुंह खोल कर बैठा हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये दास नहीं कह रहा, गुरु की वाणी कह रही, कबीर जी कह रहे हैं, श्रवण कीजिए। कबीर जेते पाप किए,
कबीर जेते पाप किए राखे तले दुराए। दुराए कहते हैं दरी को, दरी कहते हैं चादर को। लोगों की आदत होती है ना कि कुछ सामान चादर उठा के नीचे रख देते हैं, सबकी आदत होती है। पलंग के साइड में चादर उठा के या गद्दा उठा के नीचे कुछ रख देते हैं और फिर भूल जाते हैं कि हर से बोलिए धन गुरु नानक। कबीर जी कहते हैं हमारा ये स्वभाव है, हम पाप कर कर कुछ छिपा देते हैं और फिर भूल भी जाते हैं, और ये पाप इकट्ठे होते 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 एक जन्म के नहीं कई जन्मों के इकट्ठे हो जाते हैं। कबीर जेते पाप किए राखे तले दुराए, छिपा कर रख दिए। आगे परगट पे निदान सब जब पूछे करम रा जब पूछे तरम रा प्यास से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कबीर जेते पाप किए राखे तले दुराए, प्रगट पे निदान सब जब पूछे धर्म राय। जब मौत आती है तो ये सारे पाप इतना डराते हैं, इंसान चिल्लाता है प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्योंकि ये पाप जीते जी नष्ट नहीं किए, इकट्ठे होते गए। पातशाह समझा रहे हैं तेरे पास चॉइस है, तू इन पापों को खत्म कर सकता है, पर हमारी प्रॉब्लम पता है क्या है साथ संगत जी? ये जो हमारे क्वेश्चंस है ना कि नाम जपने में मन नहीं लगता इसलिए नहीं जपते, नाम जपने में मन घबराता है इसलिए बंद कर देते, नाम जपने से बीमार होना शुरू हो जाते हैं अमृत लौट के तो इसलिए छोड़ देते। पातशाह कहते तेरे पास मौका है जीते जी इन पापों को, अगर तू बैठा रहेगा सत्संगत में, ध्यान से समझना, अगर तू बैठा रहेगा सत्संगत में मन लगे ना लगे, अगर तू नाम जपता रहेगा मन लगे ना लगे हट से, ये तेरे पाप जलते जाएंगे और एक दिन आएगा मन लग जाएगा। पर अगर तू डर कर भाग गया, एक एग्जांपल ले लो, जब एक साल बाद दो साल बाद आदमी जिम जाता है ना, तो जब पहले दिन कसरत करता है जिम करता है तो उसका शरीर बहुत ज्यादा दुखता है, सबको पता होगा ये, इतना दुखता है कि अगले दिन जाने लायक नहीं रहता। पर सब समझाते हैं अगर तू नहीं गया नेक्स्ट डे दूसरे तीसरे दिन तो तकलीफ और बढ़ जाएगी, बहुत दुखेगा, और अगर तू चला गया तो दो तीन दिन में यह दर्द ठीक हो जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, ये दुनियावी मिसाल देकर दास समझा रहा है, यही बात यहाँ पर बनती है। अगर तो हम नाम जपते रहे, मन नहीं लग रहा फिर भी जपते रहे, पाठ करते रहे, नित्यनेम करते रहे, बाबा आनंद सिंह जी के वचन है, तू नाम जपता जाएगा तेरे पुण्य बढ़ते जाएंगे, पाप जलते जाएंगे, और जिस दिन पापों का पलड़ा हल्का हो गया, खत्म हो गए, पुण्य बढ़ गए, पलड़ा भारी हो गया पुण्यों का, तेरा मन जुड़ना शुरू हो जाएगा। और मन जुड़ना इस बात का संकेत है कि पाप तेरे पिछले खत्म होने शुरू हो गए हैं, जितना जितने पाप खत्म होते जाएंगे उतना उतने वृत्ति एकाग्र चित होती जाएगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्योंकि पाप तंग नहीं करेंगे। पर जो लोग डर के भाग जाएंगे, जो लोग डर के भाग जाएंगे कि बीमार हो रहा हूं, मन नहीं जुड़ रहा, बुरे बुरे ख्याल आ रहे हैं, फिर धर्म राय जब मौत आएगी तो सारे पाप तेरे सामने आकर खड़े हो जाएंगे, फिर पछताने का क्या लाभ। इसीलिए जाग रे मन जीते जी जाग जा, अगर तू नहीं जागा जागना तो पड़ेगा, मरते वक्त जागेगा और तब जागने का कोई लाभ नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इसीलिए पातशाह कहते हैं पाई रे राम कहो चित लाए, राम कहो चित लाए, राम कहो चित लाए, राम कहो
प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब कई लोगों के विचार ये होते हैं बहुत सारे कई नहीं बहुत ज्यादा लोगों के विचार होते हैं कि मन पापी है, मन में बुरे विचार आते हैं, मन पापी है तो जाकर तीर्थों पर स्नान कराते हैं, कॉमन सी बात है। पर वाणी कमाल का पहलू कहते हैं, पाचा समझाते हैं, सोच करे दिनस अर रात, सोच कहती है स्नान को, सुचमता। सोच करे दिनस अर रात, मन की मैल ना तन ते जात। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। महापुरुष समझाया करते थे जो चीज दृष्ट माने, जो चीज दिखाई दे रही है उसे दिखाई देने वाली चीज ही साफ कर सकती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। शरीर मैला है, मैल लगी है, पानी से साफ हो जाएगा। पानी भी दिखाई दे रहा है, शरीर भी दिखाई दे रहा है, पाप दिखाई नहीं दे रहे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पाप मन में चलते, पाप जो हो गए वो दिखाई नहीं दे रहे। तो इसे खत्म करने के लिए भी अदृश्य शक्ति चाहिए नाम की। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। यहाँ पर चार जुगतियां हैं, चार जुगतियां जिससे ये पाप जल्दी धुल जाते हैं, जिनका मन नहीं लगता ये चार जुगतियां अपना लें। इन चार जुगतियों से बड़ी जल्दी मन, ये जो पाप है मैल चढ़ी हुई मन को साफ हो जाती है, ये गुरबाणी प्रमाणित कर रही है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और दो पंक्तियां पढ़िए। पाई रे राम कहो चित लाए, राम कहो चित लाए, राम कहो चित लाए, राम कहो चित लाए। चार युक्तियां महापुरुष चार युक्तियां बताया करते थे जिससे पाप जो मन पे मैल चढ़ी है जन्मों की बहुत जल्दी उतर जाती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जन्म जन्म की इस मन को मल लागी, काला हुआ स्याह हो, खनली तोती उजली न होई, जे सौ तोवण पाहो, गुर प्रसादी जीवत मरे, उल्टी होवे मत बदला हो, नानक मैल न लग गई ना फिर जोनी पाहो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु कृपा कर दे गुरु, इसलिए तो गुरु को सबसे बड़ा कहा है, वो कृपा कर दे एक सेकंड में मैल उतार दे, क्षण भी बहुत है उसके लिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसीलिए तो उसके शरण में आके बैठते हैं साथ संगत जी। सारी जुगतियां अपनानी है क्योंकि उसका हुक्म है। पर जो मन करके बाबा आनंद सिंह जी वचन करते थे, कहते थे ठीक है सारी जुगतियां हैं, नाम भी जपना है, सब कुछ करना है जो गुरु कह रहा है। पर जब गुरु के पास शरण में आते हैं ना, माथा टेकते हैं ना, मन में एक भावना हो कि ये चाहे तो अभी बख्श दे, अभी इसके लिए टाइम नहीं चाहिए, इसको हफ्ता, दस दिन, महीना, साल, ये चाहे अगर ये प्रसन्न हो गया, सेवा से रीझ गया, हमारे गुनाहों पर रीझ गया। अब सज्जन ठग ने, कौड़े राक्षस ने कौन सी सेवा की थी, इतने पापी होने के बावजूद भी उन्हें एक सेकंड में बख्श ही नहीं दिया, संत बना दिया। वो चाहे तो एक सेकंड में बख्श दे, ये गुरु पर इतना विश्वास रखना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। क्योंकि दास ने सात संगत जी अपनी आंखों से ये देखा है। इतने कई बार होता है ना कि कोई आदमी ऐसा है, जितने गलत काम है दुनिया के सारे करता है, पर जिस दिन गुरु की कृपा हो जाती है उसके ऊपर, सबसे आगे निकल जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सेवा में, सिमरन में, भक्ति में,
चेहरे में लाली आ जाती है, जीवन पलटी खा जाता है, गुरु की नजर हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, गुरु की नजर हो गई, गुरु की नजर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पहली युक्ति महापुरुष बताते हैं, साधु की संगत, साधु की संगत। साधु कौन? जिसने अपने मन को साध लिया हो या साधने के रास्ते पर हो, जो हमसे बहुत आगे हो अवस्था में। दास का जाति तजुर्बा है, महापुरुषों की संगत में बैठकर बुरा विचार मन में दूर दूर तक नहीं आता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जितनी ज्यादा जिसकी कमाई होती है उसके पास बैठकर उसकी वाइब्रेशन इतना असर करती है कि अपने आप अंदर सिमरन शुरू हो जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और ये वाणी कह रही है, श्रवण कीजिए। मेहमा साधु संग की सुनो मेरे मीता, मेहमा साधु संग की सुनो मेरे मीता। मैल खोई जन्मों जन्मों की पापों की मैल, मैल खोई कोट अगहरे निर्मल भय चीता, तेरा चित तेरा मन निर्मल हो जाएगा साधु की संगत करके। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। दूसरी युक्ति, गुरुवाणी सुनना, गुरु की वाणी सुनना। खास करके एक काम तो जरूर कर लिया करो साथ संगत, जितना हो सके वो तो सुनना ही है। बाणी दुकान में भी लगा के रखिए, घर में भी लगा के रखिए। अब तो शाम को भी श्री सुखमणी साहब जी की बात चलता है, दुकान पे भी बैठे हो तो चला लिया करो। अपना करना और बात है, संगत के साथ करना, उसका लाभ कई गुना ज्यादा है। महापुरुष कहा करते थे, सोते समय तो जरूर, आजकल तो मोबाइल है हमारे पास, हल्का सा कोई शब्द सिमरन पाठ लगाकर फिर सोने जाया कीजिए। बीच बीच में आंख खुलती है, करवट लेती है, बाणी की पंक्तियां कानों में जाती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जब बाणी की पंक्तियां कानों में जाती हैं तो सपना भी गुरु का आता है। जागनते सुपना भला बस ये प्रभु संग। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्या होगा इससे श्रवण कीजिए। गुरबाणी सुन मैल गवाए, गुरबाणी सुन मैल गवाए, मैल उतर जाएगी बाणी सुनने से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सहजे हर नाम मन वसाए, सहजे हर नाम मन बसाए, पाए रे पाए रे राम कहो चित लाए।
वखार ले चलो अरजस वखार ले चलो शह देखे पत्तियां तीसरी जुगती कीर्तन करना प्यार से बोलिए धन गुरु नानक दास ने पहले भी ये बात कही है कई बार जरूरी नहीं कीर्तन उसे ही कहते हैं जो हम कर रहे हैं ये भी कीर्तन का एक रूप है बाजा तबला म्यूजिक आप अकेले बैठकर गुरु को शब्द सुना रहे हो कहीं पे भी दुकान पे घर पे रास्ते पर गाड़ी चलाते हुए शब्द गा रहे हो उसकी उस्तत कर रहे हो वो कीर्तन है कीर्तन का भाव उसकी कीर्ति उसकी उस्तत करना प्यार से बोलिए धन गुरु नानक हम सब गुरु के कीर्तनीय हैं जो उसके गुण गाते हैं कीर्तन करने से क्या होगा श्रवण कीजिए गुण गावत तेरी उत्तरस में गुन गावत तेरी उतरस मैल बिन सजाए हो मैं बिख पैर बिन सजाए हो मैं बिख पैर सिमरन ये जो हम बोलकर वाहेगुरु करते हैं ना इसे सिमरन नहीं कहते इसे जाप कहते हैं कोई बैठकर मूल मंत्र पढ़ रहा हो जप रहा हो उसे जाप कहते हैं सिमरन नहीं कहते सिमरन वो है आप दुकान पर बैठे हो विचार में डूबे हुए हो सोच रहे हो पर सोच क्या रहे हो वाहे गुरु प्यार से बोलिए धन गुरु नानक सोच क्या रहे हो ये जो शब्द की विचार चालू है उस पे ऊपर मन टिक गया सोच क्या रहे हो कि मैं अपने नित्यनेम कैसे बढ़ाऊं सोच क्या रहे हो कि गुरु नानक पाशा के दर्शन कैसे हों सोच में गुरु आ जाए सोच में गुरु की बाणी आ जाए
सोच में कोई संत कोई साधु आ जाए, कोई गुरु का शब्द आ जाए, विचारों में गुरु आ जाए, इसे कहते हैं सिमरन। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, याद में बस जाए, याद में सिमरन। इसलिए इसको हर चीज से ऊपर कहा है, प्रभु का सिमरन सबसे ऊंचा, क्योंकि जपने का फल है, हम जपते हैं ना, उसका फल ये मिलता है कि सिमरन होना शुरू हो जाता है, जपना पड़ता है सिमरन होता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जाप करना पड़ता है बैठकर, सिमरन करना नहीं पड़ता। याद किसी की आती है, याद अपने आप जिसकी आए, यादों में बस जाए, यह है सिमरन, प्रभु का सिमरन सबते ऊंचा। इसलिए कहा है, श्रवण कीजिए, प्रभु के सिमरन मन की मल जाए, मन की मल जाए, मन की मल जाए, मल जाए। सिमरन करने से सबसे जल्दी मैल धुलती है, सबसे जल्दी। साधु की संगत करने का फल क्या है? सिमरन में गुरु आ जाए। कीर्तन करने का फल क्या है? सिमरन में गुरु आ जाए। नाम जपने का फल क्या है? जाप करने का फल क्या है? सिमरन में गुरु आ जाए, यादों में गुरु आ जाए। गुरु नानक से ही वो जट ने क्या कहा था कि मुझे नहीं पता नाम जपना क्या होता है, मैं तो अमृत ले उठता हूँ और बैठ जाता हूँ, और गुरु नानक से कहता हूँ तेरे लिए बैठा हूँ। बाबा आनंद सिंह जी कहने लगे, तू तो सबसे आगे निकल गया, क्योंकि तूने, तेरे मन में ये विचार तो आया कि गुरु नानक बैठा देख रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, तेरे सिमरन में गुरु नानक आ गया, तू सबसे आगे निकल गया। जप नहीं रहा, कुछ पढ़ भी नहीं रहा, ना पाठ कर रहा है, पर यही सोच रहा है कि गुरु नानक मुझे देख रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। प्रभु के सिमरन मन की मल जाए, प्रभु के सिमरन मन की मल जाए, अमृत नामृत माहि समाए, अमृत नामृत माहि समाए, अमृत नामृत माहि समाए, पाए रे पाए रे राम कहो। मन समझाइए, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है अभी साथ संगत। इस मन को समझाओ कि गुर के शब्द सला, अभी मौका है पाप खत्म करने का, ये चार जुक्तियां अपना कर, अभी समय है, खत्म हो सकते हैं, वरना अगर मौत के वक्त जागना पड़ा, अगर इस वक्त ये मन नहीं जागा, मौत के वक्त जागना पड़ा तो कोई लाभ नहीं, फिर तो 84 लाख जोनियां खड़ी हैं, धर्मराज का लेखा खड़ा है।
अब अगर ये मन जाग गया, कैसे जागेगा? गुरु नानक पातशाह कह रहे इस मन को समझा अपने मन को कि जप ले नाम, चाहे मन लगे चाहे ना लगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। नानक मन समझाइए, गुर के शब्द सला। नानक मन समझाइए, गुर के शब्द साला। ओ राम नाम रंग रते भार न भरम तिना। राम नाम रंग तेया भार न परम तिना। हर जप लाहा गेला, राम कहो कितनाए, राम कहो कितनाए, राम कहो कितनाए, राम कहो कितनाए। ओ पथ
सही दसवी कवियो बाच बेनती चौपाई अमरी करो हाथ दे रचा पूरन होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा अपना जान करो प्रत पारा हमरे दुष्ट सब है तुम कहो आप हाथ दे मोए बचाओ सुखी बसे मोरो परवारा सेवक सिख सब है करतारा मोर अच्छा निज कर दे करिए सब बैरन को आज संगरिए पूरन होए हमारी आशा और भजन के रहे प्यासा तुम्हें छाड़ कोई और ना क्या जो पर जाओ सो तुम ते पाऊं सेवक सिख हमारे तारी है चुन सत्र हमारे मारी है आप हाथ दे मुझे उभरी है अर्ध काल का त्रास नुवरी है पूजो सदा हमारे पछा यस तुझ जो करियो रचा राख ले मोए राखण हार साहिब संत साहिब प्यार दीन बांध दुष्टन के हंदा हो पुरी ततर दस कंता काल पाए ब्रह्मा बप तरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर भीषण प्रगासा सकल काल का किया तमासा जवन काल जो की शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो थियो जवन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हमारा जवन काल सब जगत बनायो देव दैत जग छनि उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी सकल प्रजा जिने आप सवार सेवकन को शिव गुण सुख दियो सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जान दो भले बुरे की पीर पछान दो चीटी ते कुंजर अस्तोला सब पर कृपा दृष्ट कर भोला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान है कट कट के पट पट के जान है जब उदकर्ट करा कर तारा प्रजा तर्त तब दे अपारा जब अकर्त करत कब सब जेते बदन श्रेष्ठ सब दार है आप आपने बोझ उतार तुम सब ही ते रहत निरालम भेद भेद अरे आलम निरंकार निर्विकार निर्लम आद अनिल अनाद असंभ तांका मूड उचार तो भेदा को पेव न पाप तो भेदा तांको कर पान अनुमान महा मूड कच भेद न जान महान देव को कहत सदा शिव निरंकार का चिन्हत न पेव आप अपनी बुद्ध है जेती तो पेन पेन तो तुमरा लखा न जाए पसारा कुछ सजा प्रथम संसारा एक रूप अनूप स्वरूपा प्योराव कई पोपा अंडज जे रज से तज कीनी कुछ खान बहो रच देने कहूं कुल राजा हव बैठा समट प्यो संक्रिय बैठा सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव आद जुगाद स्वरूप से अंभव अवर अच्छा मेरी तुम करो करो दुष्ट जिते उठवते उत पाता सकल मलेश करो रण काता जे अस तुझ तव सरणी परे के दुष्ट दुख तो हव मरे उर्क जवन पग परे तिहारे के तुम संकट सब तारे जो कल को एक बार त्यै है आके काल निकटने आए हैं रक्षा होई ताए सब काला दुष्ट अरिष्ट करे तत्काला कृपा दृष्टन जाए निहरो आके ताप तनक मोहर और ए तो सिद्ध कर्म सब होई दुष्ट छा छै सके न कोई एक बार जिन तुम्हें संभारा पास ते ताए जिन नर नाम ते हारो कहा दुष्ट लोग ते रहा खड़ग केत में शरण तिहारी आप हाथ दे ले उबारी सर्व डोर मोह सहाई दुष्ट लोग ते ले बचाई खड़ग केत में शरण तिहारी आप हाथ दे ले उबारी सर्व डोर मोह सहाई दुष्ट दुख ते ले
राम कली महला तीजा आनंद क्यों कार सतगुर प्रसाद आनंद पिया मेरी माए सतगुरु मैं पाया सतगुरु का पाया रतन परवार परियां शब्द गावण आईया सतगो हरि के राम वसाया कहे नानक आनंद होआ सतगुरु मैं पाया सारना अंगीकारो करे तेरा कार्य सब सवारना साचे साहिबा क्या नहीं कर तेरे घर ता तेरे सब कुछ है जिसे सो पावे सच्चे सैल क्या नाई घर तेरे साचा नाम मेरा आधारो साचा नाम मेरा आधार सच नाम आधार मेरा जिन भुखा सब गवाइया कर सान सुख मन आए वस्या जिन इच्छा सब पुजाइया साचा नाम मेरा आधार घर सभागे घर सभागे सबद वाजे कला ज करतारिया पंज दूत बस कीते काल कंटक मारिया मन सुनो बड़ भागी हो सगल मनोरथ पूरे पार ब्रह्म प्रपाया उतरे सगल सूरे कहते पवि सतगुरु रे अपर पूरे बिनवंद नानक गुरु चरण लागे वाजे अनह तुरे सलो पवन गुरु पाणी पिता चंगियां बुरियां आईया वाचे धर्म हजूर करमी आपो अपने जिनी नाम ध्याया जिनी नाम ध्याया वाहे गुरु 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 वाहे शक्त काल नानक ते मुख उजले खेती छोटे नाल बोलो वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह फतेह वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह वाहे गुरु जी का खालसा।
जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे।
नमः जय गुरु जी की।